हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। काफी दिनों से आप लोगों का डिमांड था कि पॉप साउंड लेके आने का। जो टिक टिक वाली साउंड होती है ना, हर एक तरह का साउंड यहाँ पे इंक्लूडेड है। मैं आपके लिए बेहतरीन पॉप साउंड ढूंढ कर लाया हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।